Wanting to fulfill your personal ambitions while fulfilling your family's dreams is a balance we all strive to achieve. By introducing SUD Life eWealth Royale, we continue to help countless lives empower their financial growth to new heights and achieve their financial milestones. On today's special occasion, we are super excited to reveal unique opportunities designed for our Union Bank of India employees. By taking these steps, we will further establish a world of new benefits that will help them define happiness and encourage them to dream big, such as an extra 1% fund allocation, loyalty additions, starting from the end of 6th policy year till the end of premium payment term by adding value to your funds. You receive wealth boosters at the end of every 5 years, starting from the end of the 10th policy year, and no policy administration charges from 11th policy year, as well as return of policy administration charges at the end of 10th policy year. With 12 free switches per policy year, you can grow your wealth on your own terms. By choosing SUD Life eWealth Royale, taking control of your wealth creation journey along with life cover is something you never have to worry about again. Because at SUD Life, we believe in protecting families and enriching lives. Let me introduce Sonali Gupta. She is a renowned psychologist. She's also a personal friend of mine. And that is how, you know, this is something we've been planning for a while. And when something like this came up, we decided, you know, we must have her on our webinar and address all of you. She does it with very large corporates, with smaller institutions, with NGOs. So she keeps her, you know, she shares her knowledge, her wisdom with the world on a regular basis. It's a part of her profession. Apart from that, she's a regular contributor to Hindustan Times and other major publications like even Mint. So, you know, even there in terms of wellness and connecting mental wellness to financial wellness, that is also something that Sonali does. Sonali is also an author. She has written several books on this topic. We respect her a lot as a professional. Also, we have Chanda Upadhyay. She has dedicated her life practically to interpreting to the hearing impaired. And I hope that all those who are hearing impaired can see the quality of the work that she will do. She'll be doing today. She has done similar activities for many, many very large congregations of people who are speech and hearing impaired. And thank you so much, Chanda, for making time, coming all the way and agreeing to become our speech therapist or our sign language expert for today. Thank you so much to Chanda and to Sonali Gupta. Wanting to fulfill your personal ambitions while fulfilling your family's dreams is a balance we all strive to achieve. By introducing SUD Life eWealth Royale, we continue to help countless lives empower their financial growth to new heights and achieve their financial milestones. On today's special occasion, we are super excited to reveal unique opportunities designed for our Union Bank of India employees. By taking these steps, we will further establish a world of new benefits that will help them define happiness and encourage them to dream big, such as an extra 1% fund allocation, loyalty additions, starting from the end of 6th policy year till the end of premium payment term by adding value to your funds. You receive wealth boosters at the end of every 5 years, starting from the end of the 10th policy year, and no policy administration charges from 11th policy year, as well as return of policy administration charges at the end of 10th policy year. With 12 free switches per policy year, you can grow your wealth on your own terms.
by choosing SUD Life eWealth Royale, taking control of your wealth creation journey along with life cover is something you never have to worry about again. Because at SUD Life, we believe in protecting families and enriching lives. Hello, everyone. Can you hear me? Yes. Thank you, Anu, for the warm introduction. It's lovely to do this with Chanda here. In today's session, we will be focusing on primarily how do we manage anxiety? How do we deal with it? And for everybody who's present here, I can tell you all of us have experienced anxiety. In 18 years of my work as a therapist, I've never met anyone who has not experienced anxiety. So it is for each one of us. And aap ye platform use kari, agar aapko koi questions puchne hai, koi comments puchne hai, use it for that. It would be good to hear your thoughts. The focus will be how do we manage anxiety, one. How do we reduce procrastination? Third, keeping both these in mind, how can we work towards a peaceful life? I'm going to move to the next slide, which is a focus on जो जब लोग therapy में आते हैं या जब हम corporate sessions भी करते हैं जैसे आपका, और thank you to everyone who made time and is here. ये statements मुझे सुनने मिलती हैं. आप, मैं हर statement पढ़ूंगी और अगर आपके पास pen या pencil कुछ है, maybe make a note of it. फिर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो feel free to ask me. I'll move to the next slide. So these are few statements that I'm asked consistently, and I'm going to go back to that just a sec. So first thing, जब लोग anxiety या anxious feel हो रहे होते हैं, तब वो often बोलते हैं कि I feel constantly exhausted and tired. उन्हें physically और इमोशनली टायर्डनेस महसूस होती है. सेकेंड, आई स्ट्रगल विथ फॉलिंग ऑफ टू स्लीप एंड ऑफन एंड अप डिलेइंग स्लीप. सो पीपल से कि उन्हें या तो नींद नहीं आती या तो बहुत देर लग जाती है जब तक नींद आती है. थर्डली, आई गेट इजिली इरिटेटेड और फ्रस्ट्रेटेड ऑन मोस्ट डेज एज कंपेयर टू बिफोर. उन्हें ऐसा लगता है कि बहुत जल्दी उन्हें गुस्सा आ जाता है, इरिटेशन हो जाती है या फ्रस्ट्रेशन हो जाती है जो उन्हें पहले नहीं होती थी. फोर्थ, आई फाइंड इट वेरी हार्ड टू बी होपफुल अबाउट फ्यूचर. उन्हें अपने फ्यूचर के बारे में जब वो सोचते हैं, उन्हें बहुत मुश्किल लगता है सोचना कि उनका फ्यूचर कैसा होगा. फिफ्थ, एक्टिविटीज दैट इंटरेस्टेड मी डोंट एक्साइट मी एज मच. जो चीजें पहले बहुत अच्छी लगती थी, जिन्हें करने में मजा आता था, अब उन्हें वो नहीं कर पाते हैं. लास्ट वन, पीपल ऑफन से आई फील डिसिल्यूजन एंड क्वेश्चन द पर्पस ऑफ व्हाट आई एम डूइंग. चाहे वो जो भी काम कर रहे हो, उन्हें ऐसे लगता है कि इसका पर्पस क्या है, मैं ये कर क्यों रहा हूं, कर क्यों रही हूं. और ये वो ऑफन थेरेपी में रिपोर्ट करते हैं. और ये इम्पॉर्टेंट है जानना कि आदमी, औरत, इरिस्पेक्टिव ऑफ द जेंडर, यू नो, पीपल रिपोर्टेड अक्रॉस एज ग्रुप्स. तो कई बार कोई क्लाइंट 75-80 इतने ओल्ड होते हैं, वो भी रिपोर्ट करते हैं, और कई बार 25-30 ईयर ओल्ड भी रिपोर्ट करते हैं. एंड आई वॉन्ट ऑल ऑफ यू लिसनिंग दिस टू रिमेंबर कि अगर आपको इसमें से कुछ भी एक्सपीरियंस हो रहा है, there is hope, we can manage it, there are ways to deal with it, and that is what we'll focus in today's session. So Nali, we've just got a comment that whatever has to be read by them, maybe you should read it aloud, so that, because there are a lot of partially to completely, yeah, 100%. I'll read everything, like I read this slide, I'll read everything. So I thought so. So that's fully fine. You can hear me fine as of now? All right. Okay, I'll move to the next slide.
लास्ट कमेंट इसमें कि लोगों को लगता है कि उन्हें लाइफ की तरफ बहुत बिटरनेस और सिनिसिज्म हो गया है. लाइक आई हैव रिटन हियर, आई फील इंक्रीज सिनिसिज्म और बिटरनेस टुवर्ड्स लाइफ. सो देयर इज अ ग्रेटर बिटरनेस टुवर्ड्स लाइफ. उन्हें लगता है कि जिंदगी का मकसद क्या है. वी विल नाउ मूव टू द नेक्स्ट स्लाइड. So for those of you, many of you are writing that you are deaf, which is why we have got Chanda with us. So I hope all of you can see Chanda on the screen. If there is any difficulty, please write in your comments so that we can help you with the screen. Maybe you're not able to see her possibly. Anu, let's wait for their responses before I explain what anxiety is. Okay. Give it a minute because, you know, people, not everybody is responding. One or two people are writing. Sure. So I'll wait for a minute. You tell me when do you want me to start. Okay, you can continue for now. All right. मैनी पीपल वेरी ऑफन आस्क मी कि एंजाइटी का मतलब क्या है. एंजाइटी तो हम हर किसी को होती है. मुझे भी एंजाइटी हुई है, पहले ज्यादा थी, अब मैंने उसे मैनेज करना सीख लिया है. पर लोग एंजाइटी का मतलब क्या है, एंजाइटी को हम कैसे समझें, ये पूछते हैं. तो एंजाइटी मैं एक बार इसे पढ़ लेती हूँ, फिर उसे आपको समझा भी देती हूँ. एंजाइटी कैन बी अंडरस्टूड एज अ फीलिंग ऑफ रेस्टलेसनेस और अनइजीनेस विच प्राइमरिली हैज टू डू विद टास्क और एक्शंस लाइंड अप फॉर द फ्यूचर. एंजाइटी जब हम बात करते हैं वो एक फीलिंग होती है अनइजीनेस की. वो अनइजीनेस चाहे आपको अपनी बॉडी में लग सकती है या थॉट्स में भी लग सकती है, कई बार इवन एक्शंस में लग सकती है. Which primarily has to do with task or actions lined up for the future. मतलब अगर हमें कुछ करना है, आप सोचिए कि जैसे कि आपको किधर बाहर जाना है और आपको मतलब अगले दिन जैसे कि फ्लाइट पकड़नी है, आपको ऑलरेडी वो घबराहट होगी कि क्या मैं टाइम पे उठ सकूंगा, उठ सकूंगी, क्या मेरी फ्लाइट छूट जाएगी. या छोटी सी बात, किसी के मतलब कि इतनी छोटी सी बात कि ईमेल किसी को भेजनी है, तब भी कि ईमेल कितने बजे भेजूं, ईमेल मिली है नहीं मिली है. तो एंजाइटी कैन शो अप इन ऑल वेज. वो जरूरी नहीं है कि सिर्फ हमारे काम में वो आए, चाहे वो हमारी पर्सनल लाइफ है चाहे वर्क, वो दोनों में शो अप हो सकती है. एंड दैट इज अ फीचर ऑफ एंजाइटी. जब एंजाइटी हमें होती है तब एंजाइटी के साथ हमेशा एक सेल्फ डाउट होता है, जो मैंने यहां पे लिखा है. एंजाइटी कम्स विद अ सेंस ऑफ डाउट वेयर वी बिगिन टू सेकेंड गेस आर ओन कैपेसिटी टू डील विद सिचुएशंस. जब हमें एंजाइटी या घबराहट, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं, होती है, तब हम अपने ऊपर ही हमें विश्वास नहीं होता, चाहे हमें कुछ भी करना है, छोटा सा काम कि कितने बजे घर से निकले कि हम टाइम पे पहुंच जाए, किसी को फोन कॉल करना, किसी को मैसेज करना, किसी को ईमेल भेजना, यहाँ तक कि अगर आप किसी को बाहर जा रहे हैं बात करनी है, सोशल इंट्रैक्शन, उसमें भी आपको ऐसे लगेगा कि शायद मैं अच्छी तरह नहीं कर सकता या कर सकती. आपको ऐसे लगेगा आपका कॉन्फिडेंस कम है, आप अपने खुद के ऊपर ही विश्वास नहीं कर सकते. इनफैक्ट जब भी लोग थेरेपी में कई बार आते हैं वो ये नहीं बोलते कि उन्हें एंजाइटी है, वो ये बोलते हैं कि वो हर बात को सोचते रहते हैं. उन्हें ऐसे लगता है कि उनके दिमाग में हजार थॉट्स चल रही है नॉनस्टॉप, वो बंदी नहीं होती थॉट. आपको ऐसे लगता है कि आपका दिमाग हमेशा काम कर रहा है. होता है ना ऐसे, मतलब जब मुझे बहुत एंजाइटी होती थी तब मुझे ऐसा लगता था कि मैं सोती भी थी तो मेरे दिमाग में थॉट्स नॉनस्टॉप फास्ट चल रही हैं, वो बंदी नहीं होती थी. और ये हम सबको होता है. अगर आपको होता है, किसी को ज्यादा किसी को कम, बी काइंड टू योरसेल्फ, बिगिन विद दैट काइंडनेस, बिकॉज एंजाइटी कैन बी मैनेज्ड. And when I move to the next slide, I will tell you. In case you can't see, you tell me then. Yeah. So how anxiety manifests itself? लोग बहुत बार पूछते हैं कि anxiety कैसे show up होती है हमारे लिए. बहुत बार हमें पता नहीं होता, पर anxiety physically हमारी body में show up होती है.
तो अगर आपको बहुत, कितने लोग जिन्हें एंजाइटी है उन्हें बैक एक होती है कंसिस्टेंटली, उन्हें मतलब कि ऐसे लग रहा है कि बैक में दर्द है जो नहीं ठीक हुआ, स्टमक स्टमक प्रॉब्लम्स, जैसे कि चाहे वो कॉन्स्टिपेशन हो, चाहे वो इरिटेबल बाल सिंड्रोम हो, या स्टमक में नॉट जैसा लगता है, और कई बार इवन स्किन इश्यूज, जैसे हम जिसको बोलते हैं अर्टिकेरिया या स्किन प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, और कई बार इवन हेडेक्स। तो इसका प्रिंसिपल ये है कि एंजाइटी एंड द स्ट्रेस गेट्स लॉक्ड इन आवर बॉडी। जो हम एंजाइटी स्ट्रेस एक्सपीरियंस करते हैं वो हमारी बॉडी में लॉक हो जाता है। दूसरा, जब हमें एंजाइटी होती है तब हम जब उसे मेंटली कॉग्निटिवली सोचें तो लोगों को ऐसे लगता है कि वो कॉन्स्टेंटली ओवर थिंक कर रहे हैं, लाइक कि उनके दिमाग में 1000 थॉट्स चल रही हैं, वो जो सबसे गलत हो सकती है बात उसके बारे में सोचते हैं। तो जैसे कि अगर फ्लाइट पकड़नी है तो सोचेंगे ना कि वो फ्लाइट लेट पहुंचेंगे, वो सोचेंगे मेरी फ्लाइट ही छूट जाएगी, क्या हुआ अगर मुझे कोई टैक्सी नहीं मिली, कोई क्या हुआ अगर मुझे रिक्शा नहीं मिली, वो वर्स्ट केस सिनारियो पे फोकस करेंगे। थर्ड, रूमिनेटिव थिंकिंग, उसका मतलब है दैट एंजाइटी हैज एन ऑब्सेसिव नेचर, विच बेसिकली मीन्स व्हेन वी हैव वन थॉट, द सेम थॉट गोज ओवर एंड ओवर इन आवर हेड, वो बारी बारी हमारे दिमाग में घूमती रहती है, जिसको हम रूमिनेटिव थिंकिंग बोलते हैं। फोर्थली, उन्हें कॉन्स्टेंट फियर होती है कि थिंग्स विल गो रॉन्ग, चाहे ऑन अ डेली बेसिस, अगर कोई अच्छा दिन भी हो रहा होता है उन्हें लगता है अभी क्या गलत होने वाला है, जरूर कल कुछ गलत हो जाएगा। अगर सब कुछ ठीक भी चल रहा होता है तो भी कई बार एंजाइटी हो रही है कि शायद अभी कुछ गलत होने वाला है, क्या क्या हो रहा है जो मैं नहीं देख रहा हूं या नहीं देख रही हूँ। थर्डली, जब हमें एंजाइटी होती है वो फिजिकली हमारी बॉडी में शो अप होती है, जैसे कि पैल्पिटेशंस, जब आपको लग रहा है कि आपका हार्ट बहुत फास्ट बीट कर रहा है, जैसे कि शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, जब आप सांस ले रहे हैं आपको थोड़ी टाइटनेस लग रही है, एक पिट इन द स्टमक, जिसका मतलब आपको पेट में नॉट्स जैसा लगता है, या अनकंफर्ट लगेगी, आपको डिसकंफर्ट लगेगी। किसी किसी की एंजाइटी टिंगलिंग सेंसेशंस, नमनेस में मैनिफेस्ट होती है, हाथ सुन्न हो जाते हैं जिसको हम बोलते हैं, हाथ या पैर सुन्न हो जाना, रैपिड हार्ट रेट, हमने बात की हार्ट बहुत फास्ट हो रहा है, स्वेटी पाम्स, की हाथ पे जैसे पसीना आ जाता है अब किसी से बोलने से पहले, और किसी किसी को इवन ट्रेमर्स महसूस होते हैं, एक सर्टेन शेकीनेस। और दूसरा है इमोशनल और बिहेवियरली एंजाइटी कैसे शो अप होती है। फर्स्ट, विच वी कॉल हाइपर कॉशियस, व्हेन पीपल आर एंशियस वो हर चीज को 10 बार सोचेंगे, 100 बार सोचेंगे, उन्हें लगेगा कुछ ना कुछ गलत होने वाला है, इसकी वजह से वो बहुत सारे टास्क करना ही अवॉइड करते हैं, वो करना ही नहीं चाहते। जैसे उन्हें किसी के घर पे जाना है, उन्हें लगेगा मैं कैसे बात ही नहीं कर पाऊंगा, किसी के घर पे किसी ने इनवाइट किया मैं चलो घर ही नहीं जाता उनके। तो द अर्ज टू अवॉइड टास्क इज वेरी हाई। सेकेंड, अ सेंस ऑफ एप्रीहेंशन एंड इरिटेबिलिटी, कॉन्स्टेंटली थोड़ा डर रहता है, एक फियर रहती है, और इरिटेबिलिटी, इसकी वजह से एक ऑफन फीलिंग आती है विच इज वी कॉल फीलिंग ऑफ बीइंग ओवरवेल्म, क्योंकि आपके दिमाग में इतनी थॉट्स चल रही हैं, आपको कॉन्स्टेंटली लगेगा कि आई एम फीलिंग ओवरवेल्म्ड एंड देयर समथिंग आई कांट पे अटेंशन टू। द नेक्स्ट वन, फजीनेस, उन्हें ऐसे लगता है दैट दे फील लॉस्ट विद व्हाट्स हैपनिंग, दे कांट फिगर व्हाट्स हैपनिंग। एंड जब हमारी एंजाइटी इतनी ज्यादा होती है तब हम या तो सोशल सिचुएशंस अवॉइड करते हैं या हम उन बिहेवियर्स में एंगेज करते हैं जो शायद अनहेल्दी हैं, जैसे कि मतलब कि कुछ बिहेवियर्स करने जिससे हमारी एंजाइटी को फायदा नहीं होता पर हमारी एंजाइटी बढ़ी जाती है एज अ रिजल्ट ऑफ इट। आई विल मूव नाउ टू द नेक्स्ट स्लाइड, लेट मी नो इफ यू कैन सी इट। यस इट्स मूविंग। ऑलराइट, अब हम बात करने वाले हैं कि क्या तरीके हैं जिससे आप अपनी एंजाइटी को मैनेज कर सकते हैं। जब हम ये बात कर रहे हैं तो हमारी एंजाइटी को मैनेज करने के लिए, इसे हम बोलते हैं सेल्फ केयर, सेल्फ सूदिंग रिचुअल। आप चाहे कहीं भी हैं, आप
अपने आप को सूद कर सकते हैं. सेल्फ सूदिंग इज अ सुपर पावर दैट ऑल ऑफ अस हैव, दैट वी आर केपेबल ऑफ मैनेजिंग आर ओन एंजाइटी बाय सूदिंग आर ओन नर्वस सिस्टम. तो सबसे पहली बात ये है कि आपके जो सेंसेस की उसके बारे में सोच के आप ये सोचिए कि जैसे कि फॉर एग्जाम्पल स्मेल, क्या स्मेल है, चाहे वो समुंदर की स्मेल हो, चाहे फ्लावर्स की स्मेल हो, क्या है जिसको आप, जिसको अगर आप सूंघे या आपके पास हो एक परफ्यूम हो या कुछ भी हो जो आपको सूद कर सके आपके नर्वस सिस्टम को. मैं एक वर्कशॉप पे थी तो एक पार्टिसिपेंट ने बोला था कि जैसे वो समुंदर के पास जाते हैं, जस्ट वो जो मिट्टी की सुगंध होती है या पहली बारिश की जो सुगंध होती है, सिर्फ उसको, बस वो सुगंध से उन्हें ऐसा लगता है कि उन्हें एक सर्टन शांता, पीस ऑफ माइंड एक्सपीरियंस होती है. दूसरा है टेस्ट को लेके, कि क्या कई बार ऐसे होता है ना कि हम कुछ खाए हैं जिसे हम बोलते हैं कंफर्ट फूड और हमारा मूड ठीक हो जाता है. वैसे अपने आप से पूछिए कि जब आपको एंजाइटी या घबराहट लग रही है, क्या है जो ये आप खा सकते हैं जिससे आपकी एंजाइटी घबराहट कम हो जाए. जैसे कि अभी कई बार जो आपका कोई खाना है, कोई फेवरेट डिश है, आपका पेरेंट बनाता है, आपका पार्टनर बनाता है, कई बार ऐसे होता है ना कि सिर्फ उसको खाते ही बस ऐसा लगता है कि अभी बस ठीक लग रहा है. जैसे कि मुझे चाय बहुत पसंद है, तो जब बस चाय वो मिलती है, चाहे कितनी भी घबराहट हो रही हो, ठीक लगने लग जाता है. यहाँ पे ये याद रखना जरूरी है कि कई बार कॉफी कई लोगों की एंजाइटी को बढ़ा देती है, हर किसी को नहीं. अगर कॉफी से आपकी एंजाइटी बढ़ती है तो मेक इट अ पॉइंट टू मे बी नॉट हैव कॉफी, बट ऑल्सो 2 बजे दोपहर के बाद कॉफी पीना इज नॉट अ गुड आइडिया, क्योंकि आपकी नींद में वो इंटरफियर करेगी. बाकी कई बार हम अगर टच, कई बार ऐसे होता है ना कोई चीज को जिसको हम टच करें, चाहे अगर आपके पास अगर आपके पेट्स हैं जैसे डॉग्स, कैट्स या और कोई पेट है, आप उनके साथ जब भी आप खेलते हो, उनके साथ आप जब बैठते हो, सिर्फ उसी से आपकी एंजाइटी कम हो जाती है. एक वर्कशॉप में मैं थी जहाँ पे एक लड़की, 40-year-old लेडी एक्चुअली, वो मुझे बोल रहे थे कि उनका एक बचपन का एक कंबल है, वो बस अगर जब भी उन्हें लो फील होता है या एंशियस फील होता है, वो उसको कंबल को ओढ़ के बैठ जाते हैं और उन्हें शांत लगता है. वैसे ही कई बार मतलब कुछ चीजें होती हैं आपकी पर्सनल चीजें, कोई शर्ट है, कोई और है, अपने आप से पूछिए कि आप किसको एक्सेस कर सकते हैं जिससे आपकी एंजाइटी कम हो जाए. और फिर जो लोग हैं जिनके पास, मतलब कि जो लोग वैसे ही साइट और हियरिंग को लेके, अगर आपके पास, अगर आप सुन सकते हैं तो कोई कामिंग म्यूजिक है जो आपको काम, जो आपके मूड को काम कर सकता है, अगर आप देख सकते हैं तो ये जरूरी है कि मतलब कि क्या अगर कोई पुरानी पिक्चर्स हैं, आपको अच्छा लगता है कि आप, मतलब कि आप एक कोई शो देखें, कुछ है या सुने जिससे आपकी एंजाइटी काम हो जाती है. बहुत सारे लोग बोलते हैं कि जैसे कि कई बार उन्हें ऐसे लगता है कि जब वो चलने जाते हैं, वॉक के लिए जाते हैं, सिर्फ वो वॉक के लिए जब जाते हैं, उनकी एंजाइटी जो बॉडी में लॉक होती है वो लॉक नहीं रहती. तो एक सेल्फ सूदिंग का मीडियम ये भी है कि अ सिंपल एक्ट ऑफ वॉकिंग, मूविंग, जस्ट वॉकिंग, अगर अपने घर पे भी चल रहे हैं, इट विल अलाउ यू टू थिंक डिफरेंटली. कई बार ऐसे होता है ना जब हमें एंशियस लग रहा है या डिप्रेस लग रहा है, उठने का मन ही नहीं करता. रिमेंबर दैट अ सिंपल एक्ट ऑफ जस्ट गेटिंग अप समटाइम्स कैन हेल्प चेंज योर मूड. आई विल मूव टू द नेक्स्ट स्लाइड विच इज अबाउट हम एंजाइटी को कैसे मैनेज करते हैं. आई होप एवरी वन कैन सी इट. इफ यू कांट सी इट प्लीज लेट मी नो, अदरवाइज आई विल कंटिन्यू. सबसे एक बड़ा तरीका एंजाइटी को रिड्यूस करने का है, जिसको मैं बोलती हूँ पॉज रिचुअल्स. पॉज रिचुअल्स का मतलब है कि जैसे आप सब अपना काम करते हैं, अपना काम स्केड्यूल करते हैं, वैसे जरूरी है कि अपने दिन में आप अपना पॉज भी स्केड्यूल करें, जो आपका रेस्ट का टाइम है ना. हम काम के लिए टाइम स्केड्यूल करते हैं, पॉज के लिए नहीं करते.
और ये हर कोई करता है। एक बार जब मेरी एंजाइटी, मेरा बर्नआउट बहुत बढ़ गया था, मैं आगे जाके बर्नआउट की बात करूंगी, तब पॉज रिचुअल्स ये टर्म के बारे में मैंने सोचा। पॉज रिचुअल्स का मतलब है हम कोई एक्टिविटी करें जो हमें सूद करे, जो हमें कंफर्ट दे, पर जब हम वो एक्टिविटी कर रहे हैं हम मोनोटास्क करें, मतलब हम एक ही चीज करें। ये नहीं है कि हम दो चीजें करें, ये नहीं है कि जैसे कि मैंने कहा वॉक फॉर एग्जांपल, मेरे लिए वॉक बहुत सूदिंग है। जब मैं वॉक पे जाती हूँ तब मैं सिर्फ वॉक पे जाती हूँ, ना ही किसी और से बात करती हूँ, ना ही कुछ मतलब कि म्यूजिक सुनती हूँ, कुछ नहीं, सिर्फ वॉक पे जाती हूँ। वैसे ही अगर आपको ऐसे लगता है कि डूडलिंग करना या ड्राइंग करने से आपकी एंजाइटी घटती है तो सिर्फ वो ही करें अपने, या खाना बनाने से आपकी, जैसे मेरी बेटी बोलती है कि खाना बनाने से उसका स्ट्रेस कम हो जाता है, अगर वो बंद कर रही है तो सिर्फ वो ही करिए, एक्टिविटीज में एंगेज करें जो आपकी एंजाइटी को रिड्यूस करता है। पर इम्पॉर्टेंट है कि अपनी डेली लाइफ में उसे एक रिचुअल बना दे, वो आपका एक कैलेंडर में टाइम हो जब आप उसे कर रहे हैं, चाहे ये 10 मिनट हो चाहे 20 मिनट हो, पर अपने कैलेंडर में बिल्ड इन करें। दूसरा है सेल्फ सूदिंग, जो हमने बात की। आप लोग जो भी यहां से सुन के जाएंगे, आपका इस हफ्ते का होमवर्क ये है कि आप सोचिए कि क्या है जिससे आपको सूदिंग मिलती है, आप क्या कर सकते हैं जिससे आपका मूड बेटर होता है। और हर कोई जो इधर प्रेजेंट है, वी ऑल आर केपेबल ऑफ सेल्फ सूदिंग। थर्डली, आप सब ऑफिस में काम करते हैं, व्हाट इज इम्पोर्टेंट टू रिमेम्बर इज जब आपका ऑफिस में दिन खत्म हो रहा है, बिल्ड अ क्लोजर रिचुअल। अपने दिन को एंड करने के लिए आप एक क्लोजर रिचुअल बिल्ड करें, जिसका मतलब है कि जैसे कि आपका 5 बजे काम खत्म होता है फॉर एग्जाम्पल, तो आप 4 बजे तक जो आपने आज किया है, जो आपने कल करना है, उसकी एक लिस्ट बना दीजिए। और जैसे कि आपका काम खत्म हुआ उसके बाद 10 मिनट लें, जब आप सिर्फ बैठे अपनी ब्रेथ, अपनी सांस को नॉर्मलाइज करें, ताकि ये जरूरी है याद रखना कि जब हमारी सांस बहुत तेज चल रही होती है तब हमारी थॉट्स भी बहुत तेज चलती हैं, हमारी एंजाइटी भी बहुत हाई होती है, तो हमारी थॉट्स को काम करना, स्लो डाउन करना बहुत जरूरी है। और सबसे सबसे जरूरी ये है कि हम अपने आप से काइंड और कंपैशनेट हों। हम हमारे बेस्ट फ्रेंड हैं, चाहे हमारे कितने भी फ्रेंड्स हो, जब तक हम अपने आप से फ्रेंडशिप नहीं कर सकते, हम अपने आप काइंड और कंपैशनेट नहीं हो सकते, तब तक हमारी एंजाइटी बढ़ती रहेगी हमेशा। और ना, लोग हमेशा पूछते हैं मेरे को थेरेपी सेशंस में, इवन जब वर्कशॉप्स कर रही हूँ, कि हम क्या कर सकते हैं, हम क्या, एक मिनट, एक स्लाइड आगे हो गई, एक मिनट दीजिए मेरे को। एक लोग काफी बार मुझसे पूछते हैं कि हम क्या कर सकते हैं ताकि हमारी मेंटल वेलबींग ठीक रहे। 3 चीजें जो अगर आपको नहीं भी एंजाइटी है, हर करनी जरूरी है। जहां तक नींद की बात है, स्लीप की बात है, 6 से 8 घंटे की स्लीप हर किसी को जरूरी है, चाहे आप 20 साल के हो, चाहे आप 30 साल के हो, चाहे आप 80 साल के हो, 6 to 8 hours ऑफ स्लीप। सेकेंड, हैव योर मील्स रेगुलरली, जो आपका खाना है हैव इट रेगुलरली। इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि आप खाना खाएं, अपने मील्स नहीं स्किप करें। लास्ट, बिल्ड एक्सरसाइज इन टू योर लाइफ। वो एक्सरसाइज हो सकती है, आप चाहे घर पे कसरत कर रहे हैं, चाहे फंक्शनल ट्रेनिंग कर रहे हैं, कुछ जुम्बा कर रहे हैं, ताइची कर रहे हैं, पर कोई एक फिजिकल एक्सरसाइज जरूर करिए, चाहे जो आपकी बॉडी अलाउ करती है। आई मूव टू द नेक्स्ट स्लाइड। फॉर जिन्होंने भी पूछा था कि हम प्रोक्रास्टिनेशन से कैसे डील करें, जब हमें प्रोक्रास्टिनेशन होती है हम क्या करें, वी विल फोकस ऑन दैट और हाउ टू बी मोर प्रोडक्टिव एट वर्क।
मैं ट्रेन के पास रहती हूँ, इसलिए जिन्हें सुनाई दे रही है ट्रेन की आवाज है बैकग्राउंड में, ट्रेन स्टेशन के पास रहती हूँ. कमिंग बैक टू दिस कि एंजाइटी का एक मैनिफेस्टेशन ये होती है कि वी फाइंड इट वेरी हार्ड टू कॉन्सेंट्रेट एंड पे अटेंशन. बट वन ऑफ द साइड इफेक्ट्स ऑफ एंजाइटी, और नॉट अ साइड इफेक्ट बट अ सिम्टम्स ऑफ एंजाइटी, इज ऑल्सो दैट पीपल फाइंड देमसेल्व्स एंगेजिंग इन प्रोक्रेस्टिनेशन. कि आप काम करना चाहते हैं पर आप सोचते हैं मैं कल करूंगी. उसके लिए सबसे एक पहला तरीका है, हमारे हर किसी के लिए एक गोल्डन आवर होता है. जो गोल्डन आवर होता है वो टाइम होता है दिन का जब हमारी अटेंशन कॉन्सेंट्रेशन पीक पे होती है. तो ज्यादा किसी किसी के लिए वो सुबह का टाइम होता है, किसी किसी के लिए 12 बजे का टाइम होता है. जैसे मेरे लिए सुबह का टाइम है, तो अगर मुझे कुछ भी इम्पोर्टेंट काम करना होता है, जनरली मैं बिटवीन 7:30 और 9:30 वो काम मैं करती हूँ, क्योंकि मेरे लिए वो गोल्डन आवर है. बहुत सारे लोगों के लिए 10 से 12 का टाइम गोल्डन आवर है. लंच के बाद आलस आना नॉर्मल बात है. हर किसी को थोड़ा लंच के बाद ऐसे लगता है कि वो उनका बेस्ट टाइम नहीं होता. किसी किसी के लिए 4 बजे का टाइम जब हम बात कर रहे हैं वो गोल्डन आवर है. अपने आप से पूछिए क्या आपका गोल्डन आवर है. सेकेंड, प्रोडक्टिविटी और प्रोक्रास्टिनेशन का एक बहुत बड़ा कारण है फोन चेक करना, सोशल मीडिया चेक करना, कंप्यूटर स्क्रीन पे. जितना हम हर किसी को, हम मैं इसको बोलती हूँ आर टेंडेंसी, इट्स ऑलमोस्ट लाइक अ इच. वी ऑल हैव अ इच टू रीच आउट फॉर द फोन, कि फोन पकड़े और फोन को देखे. वो फोन को बारी बारी चेक करने से हमारी प्रोडक्टिविटी भी कम हो जाती है और हमारी इच भी बढ़ जाती है. इसीलिए अपने आप से पूछिए आप फोन पे कितना टाइम दिन में स्पेंड करते हैं, आप कितना टाइम उस पे स्पेंड कर रहे हैं. उससे आपको अंदाजा आ जाएगा कि आप कैसे उसे चेंज कर सकते हैं. थर्डली, हम कई बार ये सोचते हैं कि हमें परफेक्ट होना चाहिए, है ना. आई ऑलवेज से दैट परफेक्शनिज्म इज द एनिमी ऑफ द गुड, विच बेसिकली मीन्स कि वी बिलीव कि अगर मैंने परफेक्टली कुछ नहीं किया तो माई वर्क इज नॉट गुड इनफ. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि वी टेल आवरसेल्फ कि मुझे परफेक्शनिज्म, अगर मैं काम ठीक ठाक कर रहा हूँ, स्टैंडर्ड्स मीट हो रहे हैं, इट्स फाइन. अगर वो पूरी तरह नहीं परफेक्ट है, इट्स स्टिल फुली फाइन. अगर आप परफेक्शनिज्म में उलझ जाओगे तो कई बार जो काम को 1 घंटा लगना चाहिए उसे पूरा दिन लग जाएगा और फिर भी वो नहीं होगा. Ask yourself if you have a tendency for perfectionism. Next thing is, how do we commit? We are human beings, हम गलती करने ही वाले हैं. ये नहीं है कि हम गलती नहीं करेंगे. बहुत बार लोग बोलते हैं कि आज सैटरडे है, आज बाहर का खाना खा लिया, अब कल कसरत का क्या फायदा है, आज तो मैंने बाहर का खाना खा लिया. हम ह्यूमन बींग्स है, वी कमिट टू कमिट. आज नहीं आप एक्सरसाइज कर सके, आप कल कर लेना, आप कल नहीं कर सके परसों कर लेना. बट कीप गोइंग बैक टू जो आपका काम है, अपनी कमिटमेंट. कीप बी काइंड टू योरसेल्फ बिकॉज दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. नहीं तो वी विल एंड अप गिविंग अप थिंग्स. एंड द लास्ट वन इज वॉट आई कॉल द जॉय ऑफ मोनोटास्किंग. आज की दुनिया में जब इतनी सारी इंफॉर्मेशन हमें मिल रही है, समटाइम्स हम डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं क्योंकि हम 3-4 चीजें एक ही बार कर रहे हैं. इसीलिए जरूरी है कि हम एक टाइम पे एक चीज करें, जिसको हम कहते हैं मोनोटास्किंग. अगर आप कपड़े फोल्ड कर रहे हैं तो सिर्फ कपड़े फोल्ड करें. किसी आप किसी से बात कर रहे हैं तो उन्हीं से बात करिए, ना टीवी पे ध्यान रखें, ना ही कुछ और कि आप बर्तन अपने उठा रहे हैं. कोशिश करें कि एक टास्क करिए. अगर आप बैठे हैं आराम करने तो सिर्फ बैठे आराम करें. तब ये नहीं कि मैं घर को भी साथ में ही ठीक कर लूं. अपने आप को गिव योरसेल्फ द परमिशन टू सिट स्टिल एंड रेस्ट. सिटिंग स्टिल इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम एन एंजाइटी पर्सपेक्टिव. I'm going to move to the next slide about burnout, or what does burnout look like for each one of us. Burnout, बहुत लोग, एक anxiety होती है
जहां पे घबराहट है, और दूसरा होता है बर्नआउट। अब मैं डिस्क्राइब करूंगी कि बर्नआउट कैसे लगता है और हम उसे कैसे डील कर सकते हैं। जिन लोगों को मतलब बर्नआउट है वो जनरली बोलते हैं कि उन्हें ऐसे लगता है कि चाहे वो अपने काम पे अच्छे हैं, उनका काम हो रहा है, उनके सीनियर उनके बॉसेस बोल रहे हैं कि काम आप ठीक से कर रहे हैं, उन्हें फिर भी अपने काम में मजा नहीं आता। दे फील डिसिल्यूजनमेंट विद वर्क, फर्स्ट वन। सेकेंड, उन्हें इंक्रीज्ड सिनिसिज्म लगता है। इंक्रीज सिनिसिज्म का मतलब है अपने काम के बारे में होपफुल नहीं लगता। जैसे कि मेरे क्लाइंट्स क्लाइंट मुझे बता रहे थे कि उन्हें अवार्ड मिला था उनकी कंपनी से, पर उन्हें ऐसे लग रहा था कि इसका पर्पस ही क्या है, मुझे मुझे अपने वर्क से ना ही जॉय मिल रहा है ना ही इंटरेस्ट मिल रहा है। सो इंक्रीज सिनिसिज्म इज अ साइन ऑफ बर्नआउट। थर्ड, लोअर टॉलरेंस थ्रेशोल्ड्स। इसका मतलब है जो बातों पे हमें पहले गुस्सा नहीं आता था, चिड़चिड़ाहट नहीं होती थी, हमें ऐसे लगता है कि अब हमारी चिड़चिड़ाहट बढ़ गई है, हमें गुस्सा ज्यादा आता है। सो पीपल्स टॉलरेंस फॉर अदर बिहेवियर्स इज लोअर्ड। दे फाइंड इट वेरी हार्ड टू स्टे पेशेंस। यू विल फाइंड दैट मे बी दैट अर्लियर इफ यू कुड टॉलरेट सम बिहेवियर्स, नाउ यू आर नॉट एबल टू टॉलरेट देम एट ऑल। फोर्थली, एक जो है कि विच इज वॉट वी डिस्क्राइब एज क्रॉनिक एग्जॉशन। वेन पीपल आर एक्सपीरियंसिंग अ सेंस ऑफ बर्न आउट, दे फील क्रॉनिकली एग्जॉस्टेड बोथ फिजिकली एंड इमोशनली। मतलब उन्हें ऐसे लगेगा कि उनसे जैसे काम पे ही नहीं जाया जा रहा है, एनर्जी नहीं है उनमें। उन्हें कई बार ऐसे भी लगता है कि जैसे कि वो कुछ काम कर रहे हैं पर वो करने में बहुत एफर्ट लग रहा है। नाउ व्हाट्स इम्पॉर्टेंट टू रिमेम्बर इज कि कई बार क्रॉनिक एग्जॉशन, लो टॉलरेंस थ्रेशोल्ड, ये डिप्रेशन के भी साइन हो सकते हैं। सो वी हैव टू लर्न टू सेपरेट डिप्रेशन फ्रॉम बर्नआउट। बट एंजाइटी व्हेन नॉट पेड अटेंशन टू, एंजाइटी विच इज कंटिन्यूअल, एंड इवन इफ यू डोंट हैव एंजाइटी देयर कैन स्टिल बी बर्नआउट विच यू एक्सपीरियंस। बट जैसे आप एंजाइटी से डील कर सकते हैं वैसे ही आप बर्नआउट से डील कर सकते हैं। एंड विल मूव टू द लास्ट स्लाइड, फिर उसके बाद हम आपके क्वेश्चन आंसर्स लेंगे, क्वेश्चंस लेंगे। अगर आप एक लाइफ स्टेज पे हैं जब आपको लग रहा है कि आपको बर्नआउट महसूस हो रहा है ओवर एंड ओवर, आस्क योरसेल्फ व्हाट वैल्यूज डू यू वांट टू लिव बाय। वन ऑफ द रीजंस पीपल कोट फॉर एक्सपीरियंसिंग बर्नआउट इज दे नो लॉन्गर फील पर्पसफुल। उन्हें लगता है कि जो बातें उन्हें पहले पर्पस देती थी अब नहीं देती। अपने आप से पूछे क्या वैल्यूज हैं जिनसे आप अपनी जिंदगी बिल्ड करना चाहते हैं ना, किसी के लिए ऑटोनमी, एजेंसी, फ्लेक्सिबिलिटी, बहुत सारी अलग अलग वैल्यूज हैं हम सबकी, आपकी क्या पर्सनल वैल्यूज हैं। सेकेंड, वॉट इज इम्पॉर्टेंट इज टू रिकॉग्नाइज वॉट गिव्स अस एनर्जी एंड वॉट टेक्स अवे आर एनर्जी, राइट। हमें किन बातों से हमें एनर्जी मिलती है, ये बहुत जरूरी है याद रखना। थर्डली, हम चाहे किसी भी एज के हों, कहीं भी हों, और अब हम 2023 की तरफ पे जाने वाले हैं, अगर एक एडवाइस मैं सबको दूंगी वो है अपनी जिंदगी में जॉय, क्यूरोसिटी, ऑ के लिए जगह बनाइए। दैट मेक स्पेस फॉर जॉय, क्यूरोसिटी एंड सेंस ऑफ ऑ। जैसे होता है ना कि कई बार आप किसी चीज को, मतलब कि आप किसी छोटे बच्चे से बात करो तो कितने क्यूरियस होते हैं, उन्हें कितने सवाल होते हैं जिंदगी के बारे में। एक छोटी सी वो आइसक्रीम आप उन्हें दे दो, चॉकलेट, वो कितने खुशी से खाते हैं। जैसे हम बड़े बड़े होते जाते हैं हम ये जॉय क्यूरोसिटी को भूल जाते हैं ना, हर कोई हम में से ये करता है। और लास्टली, एंड यू नो आई विल एंड विद दैट एंड देन आई विल लेट ऑल ऑफ यू टेक ओवर, इज मेक स्पेस फॉर सेवरिंग। सेवरिंग का मतलब होता है अगर आपके साथ कुछ अच्छा हो रहा है, अगर आपको अच्छा फील हो रहा है, डोंट रश इन टू द नेक्स्ट एक्टिविटी ना। हम हर कोई भाग रहा है आजकल, और बॉम्बे जैसी सिटी में तो हम भागते ही रहते हैं, और कोई भी सिटी में आपको हर कोई भागता रहता है। हम ऑप्टिमाइज करना चाहते हैं, वी आर नॉट स्टॉपिंग एंड पॉजिंग
to experience the good moments in our life, to experience the moments that make us feel good, that make us feel rested. Make space in your daily life for savoring. Allow good moments to sink in, to soak in. Like, जब ये session भी पूरा हो रहा है, अगर आपको कुछ भी इसमें से अच्छा लगा है, session खत्म होने तक आप अपना फोन वो ना देखें, खत्म होने के 5 मिनट बाद भी सोचिए कि आप क्या इसमें से लेना चाहते हैं. Allow it to savor for yourself, because that's a huge way that we can build pause, deal with burnout, and even with anxiety. Thank you everyone for listening. I will leave it open the floor for questions. Anu, Chanda, anyone who wants to, you know, if there are any questions, feel free to ask me. So if any of you have any questions, you can put it on the comment box. Many of you have actually written and you can, you can be rest assured that your names will not be published here. Many of you have written about your condition. So one of the questions that has been asked is, can you give us some useful tips for a cool and peaceful mind at the workplace? So I think while you have given an overall, overview of how we can overall stay at peace, I think here our friend is asking, when you are in your working hours and you are stressed, are there some useful tips that you can share? Absolutely. And I think all of us need those useful tips, no matter where our workplace is. I will begin with, something which I'm asked in workshops often and connected to this. कि कई बार काम पे करते करते कोई बात पे चिढ़ पड़ गई, इरिटेशन हो गई, या कई बार मतलब कि कुछ एकदम ऐसे लग रहा है जैसे कि गुस्सा आ रहा है, एनी ऑफ दोज. सो वन थिंग, और समबडी हैड आल्सो आस्क्ड मी अबाउट अ पैनिक अटैक. व्हाट रियली वर्क्स अगर आपको ये सब लग रहा है, टेक अ मोमेंट टू स्टेप बैक एंड take maybe walk just till the washroom, splash cold water 5 to 6 times. It is what we call the mammalian response, where our body cools down when we splash cold water on our face, just in that moment. So allow yourself to step back and do that. Also, secondly, allow yourself, when you are at the workplace, to pay attention to how your breathing is. Deep breathing may not work for everyone, but if you find an office, जैसे आप meditate नहीं कर सकते, but if you find an office कि आपकी breathing बहुत fast हो रही है, take a moment to say that I'm just going to sit still and just slow down my breathing. Thirdly, आप जब एक meeting से दूसरी meeting में जाते हैं या एक घंटे से दूसरे घंटे में move हो रहे हैं, बीच में 2 मिनट या 5 मिनट की पॉज खुद के लिए बिल्ड कर लीजिए, ताकि यू कैन स्लो डाउन, यू कैन टेक अ मोमेंट टू जस्ट सिर्फ उठ के जाए, आप स्ट्रेच कर ले, बट टेक दैट मोमेंट. क्योंकि कई बार कभी दिन शुरू हुआ, कभी खत्म हुआ, हमें पता ही नहीं चलता, राइट? वी फील लाइक वी डोंट इवन रियलाइज. लाइक एट अ वर्कशॉप समबडी वाज सेइंग, कभी जैन 2022 शुरू हुआ और कभी खत्म हुआ पता ही नहीं चला, राइट? सो व्हाट्स इम्पॉर्टेंट फॉर अ गुड वर्कप्लेस एनवायरमेंट इज आल्सो टू सेवर ईच मोमेंट. एंड लास्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट वन, इफ यू फील यू आर वेरी टायर्ड एट द वर्क प्लेस, यू आर फीलिंग वेरी हंग्री, यू आर फीलिंग ऑल्सो वेरी एग्जॉस्टेड, डोंट हिट द आयरन व्हेन इट्स हॉट. आप गुस्से में है, टायर्ड है, डोंट राइट एन ईमेल, डोंट सेंड अ मैसेज. अपने आप को बोलिए मैं 15 मिनट के बाद ये करूंगा या करूंगी. वी हिट द आयरन व्हेन इट्स कोल्ड, दैट्स नॉट अ गुड टाइम फॉर डिसीजन मेकिंग, इवन इफ इट्स एट अ वर्क प्लेस. थैंक यू सोनाली. देर आर मोर क्वेश्चन एंड सम ऑफ इट इज आंसर्ड इन योर क्वेश्चन. सो सिंस देर आर मोर क्वेश्चन, मे बी यू कैन जस्ट गिव अ स्मॉलर रिस्पॉन्स सो दैट मोर क्वेश्चन कैन बी एड्रेस्ड. सो we have a friend here who's saying, how do you, actually this is applicable to everyone, like you said, it is not just for
specific set, it is applicable to you and me as well. How to get mental peace and satisfaction when you know that you deserve something better and you are stuck in an average place. Thank you for sharing, and I can imagine ki how difficult it can be if you feel that. I think one thing that has helped me at difficult moments, which also research says, is remembering ki picture abhi baki hai. Your life is, there's more to your life. It's not the end of it. To know ye aapki abhi reality hai. And to say ki jab ye hum kaam kar rahe hain, hum intent apna dal rahe hain, we are putting in the effort, that we can work towards things that we deserve. And also for jab aapko ye mehsoos ho raha hai, I would really recommend ki have a social support, have a set of friends, people who you can trust, who you can talk to about. And thirdly, be kind to yourself. Aise moments mein bahut zaruri hai ki we don't start feeling that we are a victim of our circumstances. Agar hame victim jaisa lagne lagta hai, then we become bitter in life. Right. So one very important question that has come up, being visually challenged, sometimes our work is not recognized. That makes us feel uncomfortable. How do you deal with question mark? So how, basically, how do you deal when you are visually challenged and you're contributing to your best? Sometimes we feel that we are not recognized. So how do we deal with such a situation? So I'm not sure how the organization works around it, but you tell me, Anu, and you can tell me if there's something. I think it would be important if there's a mechanism where one can talk. Can the employees talk about, you know, what they are feeling? You know, do they have a support system? What's it like? You tell me, do you want to answer part of it? Because I don't know organizationally how they are structured. Look, I don't have a specific answer to this because I am not a part of Union Bank of India, yeah. Although I'm aware that there is a lot of support within the organization which Union Bank of India does. But here, it is not just about a visually challenged person. It could just be anybody, right? Such kind of things can happen to any of us. We believe that some of us may not be visually challenged, but we still have our constrictions. You know, maybe we don't have sufficient resources, maybe we don't have sufficient budget, and maybe we know that, you know, we are doing our best, and yet, you know, there is no recognition and things may not be worked out. So it has not necessarily only to do with, physical challenges. It could also be many other challenges. So in such a case, it is something that we have to learn and we have to work around it. And most importantly, what Sonali said, I think the working around an ecosystem, having somebody to consult with, and I, in the last month or so, I have been interacting with very, very great employees who themselves are visually challenged, but they have made it like an inspirational, it's something special actually. I mean, they are doing so much more than what we with our eyes are doing. So, I mean, for me, I think they within the bank, they have a great support system that they should reach out to. And personally, I think I have also gained a lot by speaking to people like Rahul ji. I interacted with Prashant ji, and they are all actually creating a huge ecosystem supported by technology within the bank. And I'm sure that, this person who has sent this message can reach out to them and take their advice as mentors, as a part of their support system. But like I said, this challenge is there in all of us in different measures. So, absolutely. And I think sometimes just adding to that, it's necessary to recognize what are factors in our control and what are factors not in our control also in moments like this. Right. So, Sonali, if you can just hold on for a minute, I will try and get Rahul ji also to, join the call. So, absolutely. Rahul ji, if you're listening to me, I will send you the presenting link and the hosting link so that you are able to join this conversation. Rahul ji, Rahul Gambhir is a
influencer within the bank who has been very instrumental in creating something called the Union Access, through which technology solutions are being built to help the employees who have different challenges, physical challenges, to actually contribute to the bank. Just hold on a second. Let me send across the link. Absolutely. Yeah, just hold on a second. Rahulji, if you're there, I have sent it to you on the WhatsApp. Kindly join and contribute to this session, please. So, there are other questions also that are coming up, and some of them have actually written to us long before this. Somebody has written, I want to tackle anxiety and depression. So I guess, you know, part of what you said has, and what we are doing for all of you, those who could not join and those who have joined, one thing I want to tell you is we are recording this session. We will be editing parts of it and we will make this accessible to you through WhatsApp messages. So kindly, you know, register yourself through the link that has been shared with you earlier. Register your name, your email ID and your phone number, and we will send you these video links so that you can watch it in your free time. Many of you are working today. Many of you have written to us that, you know, it's a working day for me and you are at a branch, so very high pressure. Somebody has even written that I'm at a branch and I have very high blood pressure. So I can assure you that, you know, any of us in our branches also have similar issues. But we will make sure that you have access to this recording. Okay, there is a new question that says, what is better, normal exercise or yoga or meditation to cope up with anxiety and stress? So there is nothing like what is better. All three are good for different people, different strokes. So whatever works for you. So exercise works for some people, that's fine. If yoga works for you, that's fine. अगर आपसे मेडिटेशन हो रही है सो दैट्स ऑल्सो फाइन. अगर आपसे नहीं हो रही मेडिटेशन देन दैट्स कंप्लीटली फाइन. सिर्फ इफ यू हैव सिवियर एंजाइटी देन मेडिटेशन इज नॉट अ गुड आइडिया. समटाइम्स इट कैन बैकफायर. ऑल्सो फॉर पीपल हु आर डिप्रेस्ड यू मे नॉट बी एबल टू मेडिटेट एंड दैट्स फाइन. विच ऑल्सो मीन्स सिवियर एंजाइटी, सिवियर डिप्रेशन ऑल्सो रिक्वायर्स मेडिकेशन, नॉट जस्ट साइकोथेरेपी और एनी ऑफ दीज थिंग्स आई मेंशन. एंड देन प्लीज रीच आउट फॉर दैट इफ यू थिंक इट्स सिवियर एनफ. राइट. ऑल राइट. आई एम अवेटिंग राहुल जी ऑन द कॉल. He will surely join. He's a master of managing the phone. Hello, ma'am, I am here. Yes. Rahulji, welcome. Thank you so much for joining us as a presenter. I know you are traveling. You said you are in Hyderabad Airport. Yeah, that's perfectly all right. I hope you were able to listen to part of the session. If not, yes, I was there. I attended the entire presentation. I joined around 3:40, so perfect. And it was indeed an enriching session. Thank you so much for bringing this up. A lot of learnings for us as well. Thank you, Rahul. Thank you, Rahulji. I think there was one question that had been raised by one of the employees. I tried to answer regarding partly. The recognition. Yes, I heard that. So yes, I would like to take it up. So basically, you know, being visually impaired, I can understand that there are phases, at the, you know, career progression wherein we get this feeling that our work is not being recognized. So I'll share my, you know, brief experience. When I joined banking sector way back in 2009, I was given the first assignment to sit on the reception. So this is what not I was made for. I had a different skill set. So I conveyed my, you know, sentiments to the management that see, this is not this is not the skill set which I possess. I can do more. So now there are two ways to handle this. One is you can convey your viewpoint, and if the other person has a tendency of not being sensitized, then you can't help it. So better to avoid that situation. Keep on doing the good work you are doing, and as ma'am said, that picture abhi baki hai.
So let's wait for that episode. That has worked worked brilliantly in my case, this concept of picture abhi baki hai. And I have come a long way following that tendency, but it took time for me to learn. The person who is asking this question, we are fortunate enough that you're hearing this from an expert's point of view. And this has really helped me in my life. Right. So this has really helped me in my my life. Thank you. This is what I wanted to share. Thank you, Rahulji. I think the biggest revelation was when we were discussing with Rahulji and I was asking him, what are the, you know, what kind of sessions can we do that will be helpful to, you know, the employees of Union Bank of India. And he told me that end of the day, you know, whatever causes you anxiety causes me anxiety. So, you know, you don't have to do anything special. Just think what causes you anxiety. What are the sessions you would like to take on mental wellness? Let's do just that. So that gave me a lot of impetus. I didn't have to think differently. I just thought as, you know, myself. And hence I discussed it with you that, you know, what could you give us? So that was a great learning for me as well. Many a times, you know, when we are, when we don't have, you know, a constriction, sometimes we are not as sensitive to the requirement. But I realized that everybody has the same issues. Everybody has the same challenges. Maybe the way you cope with the challenge, Rahulji, is a little different in the way that I cope with my challenges. But at the end of the day, the challenges are always there for all of us. We just have to rise above them. We have to stay positive. And, you know, we also have to find those friends who will help us and not let us down when really what we need is just a shoulder to, you know, listen to our anxieties. So I think that is a great takeaway. So thank one you. Thing, you know, which I suggest everyone is to have a person, neutral person in your life with whom you can share what you are going through. That really helps in long run. And it is all about being human. End of the day, we are humans, emotions, sentiments, everybody has. And this session is going to really of great help to all of us. Thank you, Rahulji. So I just said it to everybody that we will be making this live video. We will edit it to the extent possible, and we will share this link with everyone. Hence, we are requesting everyone to share their phone numbers and email IDs so that we can have this sent across, the link sent across to them. Also, I would like to thank Sonali, who took a lot of time for us today, and also to Chanda, who has been tirelessly interpreting our conversation. Thank you so much to both of you. We hope to do more of such sessions, and we hope to see you join us in the future as well. In addition, thank you so much to Santosh, to Sachin, to our support team who is on the other side of this session, to Sarvesh, to all the people who are contributing to the session today and are not visible on the screen. Without you, this session would not have been possible. To everybody in Union Bank of India, HR, Ajay Khareji, who very quickly turned around the entire session to make sure that, yes, we were able to go live today. So thank you all for joining, and Jai Hind. Thank you so much. Wanting to fulfill your personal ambitions while fulfilling your family's dreams is a balance we all strive to achieve. By introducing SUD Life eWealth Royale, we continue to help countless lives empower their financial growth to new heights and achieve their financial milestones. On today's special occasion, we are super excited to reveal unique opportunities designed for our Union Bank of India employees. By taking these steps, we will further establish a world of new benefits that will help them define happiness and encourage them to dream big, such as an extra 1% fund allocation, loyalty additions, starting from the end of 6th policy year till the end of premium payment term by adding value to your funds. You receive wealth boosters at the end of every 5 years, starting from the end of the 10th policy year, and no policy administration charges from 11th policy year, as well as return of policy administration charges at the end of 10th policy year. With 12 free switches per policy year, you can grow your wealth on your own terms.
by choosing SUD Life eWealth Royale. Taking control of your wealth creation journey along with life cover is something you never have to worry about again. Because at SUD Life, we believe in protecting families and enriching lives.